स्पेक्ट्रा में आज हम मिस्टर ओपी गुप्ता जी का वीडियो शेयर करेंगे, जो कि रिटायर्ड डिप्टी डायरेक्टर रह चुके हैं रेलवे डिपार्टमेंट से। उनको कंटिन्यूअस आवाज़ आती थी दोनों कानों से। डॉक्टर स्पेक्ट्रा में ट्रीटमेंट के बाद आइए सुनते हैं, जबकि उनको बिल्कुल ठीक लग रहा है आफ्टर 5 मंथ के ट्रीटमेंट के बाद। देखते हैं ओपी गुप्ता जी का वीडियो और वो क्या बताते हैं। गुड मॉर्निंग। ओपी गुप्ता जी, आप हमारा ये ट्रीटमेंट ले चुके हैं, आपको 5 महीने हो गए हैं जी। और आप मुझे बताइए, आप मतलब आप एक गवर्नमेंट ऑफिसर हैं और आपको ये प्रॉब्लम कब से थी, कौन से कान में थी, कैसी आवाज़ आती थी और क्या क्या दिक्कतें होती थी आवाज़ की वजह से, और हमारा ट्रीटमेंट का कैसे पता चला, और आप जबकि आपको लगता है कि अब आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो गई है, तो आप थोड़ा सा हमें अपना फीडबैक दीजिए। मेरे को 15 मार्च 2018 से मेरी प्रॉब्लम, मुझे अचानक मैं सुबह उठा तो एकदम मेरे को आवाज़ आनी शुरू हो गई। देन आई वेंट टू न्यूरोलॉजी डिपार्टमेंट। उन्होंने थोड़ा बहुत देखा तो बोला नहीं, ये तो ENT की प्रॉब्लम है। देन दे शिफ्टेड मी टू ENT डिपार्टमेंट ऑफ RML ने थोड़े दिन दवाई देने के बाद, 1 महीने के बाद उन्होंने एडवाइस किया कि आप थेरेपी ले लो, एंड दे गेव मी योर एड्रेस बिकॉज दे वर हैविंग सम मशीन। 1-2 दवा किया, उसके बाद उन्होंने कहा कि आप उनके पास चले जाओ। मैं आपके पास आ गया और मैं जून से 9 जून को आपको मैंने शुरू किया। अभी 5 महीने हो चुके हैं। और 5 महीने में आपको क्या रिजल्ट? 5 महीने में पहले मैं DB जो है वो 75 से शुरू किया था। अभी मैं DB 10 पे 5 मिनट ले रहा हूँ, और वो भी सिर्फ 5 मिनट। पहले कितनी देर लेते थे? पहले DB से लेके 35 मिनट 40 मिनट जैसे आप गाइड करते रहे, मैं धीरे धीरे घटाता रहा। आपको सिर्फ एक बार आने की जरूरत पड़ी, फिर हमारा सर्विस मैं टेलीफोन पे आपकी एडवाइस लेता रहा, जैसा आपने गाइडेंस दी मैं वैसे ही करता रहा। आप इस मशीन को कैसे लगाते थे? आप मुझे लगा के दिखाइए, क्या करते थे? आपको हमने जब ये मशीन दी ऑफ करके, आप कैसे ऑन करते और कैसे लगाते थे? ऐसे मशीन को इससे ऑन करता था। अब ये टेक्नस लीडिफाई आएगा, उसके बाद वो सॉरी उल्टा है। उसके बाद मैं इसको ये क्या है T3 का बटन दबाते थे, 3 पे लगा देता था। और उसके बाद जितना इसको नीचे 75 पे करता था, बाद में धीरे धीरे इससे डाउन करते जाते, जितना चाहिए उतना ले लेता था। ठीक है। और फिर कान में कौन से कान में लगाते थे? कान में एक लेफ्ट में एक राइट में। ठीक है। हाँ, उसको निशान बने हुए हैं, वो उसी हिसाब से राइट में लेफ्ट में लगा। ठीक है। तो अभी आप ये बताइए, इस मशीन को यूज करना आसान था आपके लिए? बहुत आसान है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। इसमें आपको ये तो नहीं बताया गया कि इसमें हम आपको दवाई देंगे या कुछ और? नहीं, कोई दवाई मैं अपना मेरी मर्जी में ट्रीटमेंट लेता था, एलोपैथी या होम्योपैथी, तो टू सप्लीमेंट दी एफर्ट कि भाई मैं ये बहुत जल्दी ठीक हो जाऊं। बाकी आपने तो ये कहा था दवाई लेने की जरूरत नहीं है, सिर्फ थेरेपी से ठीक हो जाएंगे। आपको पहले कभी चक्कर तो नहीं आते थे? सर भारी भारी रहता था? नहीं, ऐसा कोई खास बात नहीं थी। जब शुरुआत हुई थी तब आपको सर में भारी रहता था? जब मेरे कोई प्रॉब्लम थी, जब तो नेचुरली घबराहट सी होती थी, जब प्रॉब्लम थी, फिर धीरे धीरे थेरेपी लेने के बाद वो कम हो गई। हाँ, अब ठीक रहता है? अभी ठीक है, अब कोई आता नहीं। आप जैसे बता रहे हैं कि पहले नींद भी आने में दिक्कत होती थी, हाँ, अब आपको सब कुछ सही रहता है? हाँ, आपको नींद आए, रात को सोता हूँ, सुबह ठीक नींद आ जाती है रात को, और नींद में ये नेचुरली आवाज़ नहीं आती है। और आपको ये जो मतलब आप बता रहे हैं कि हमारा ट्रीटमेंट यूज़ करना इजी है, तो आप चाहते हैं कि लोगों को पता चले, क्योंकि जैसे आप आए थे परेशान हो रहे थे कि कुछ मिल जाए, मेरी आवाज़ इतनी तेज आ रही है, तो आप कुछ लोगों को रिकमेंड करना चाहेंगे? क्योंकि ये ट्रीटमेंट नया है। आपने भी नहीं सुना होगा कि इंडिया में कोई और भी कर रहा है। बिल्कुल नहीं पता था हमें, इग्नोरेंट ऑफ इट बिकॉज ये चीज़ आम तो है नहीं, तो कभी कभी किसी आदमी को होता है। लेकिन क्योंकि RML वालों के पास आपका एड्रेस था तो उन्होंने मुझे दे दिया, और दी जॉब बिकेम वेरी इजी फॉर मी टू कम ओवर हियर। और दूसरा मुझे ये बताइए, जैसे जब आप फर्स्ट डे आए थे तो आप ये चाहते थे कि गवर्नमेंट वाले भी इस चीज़ को प्रमोट करें? हाँ, मैं बल्कि मैंने इनको वादा किया था कि मैं एफर्ट्स करूँगा कि CGHS बेनिफिशियरी जो है उनको ये रिकगनाइज कर दें और उनको CGHS के थ्रू आ जाए हम लोग।
तो उससे, क्योंकि इससे आपको लगा कि ये इफेक्टिव है और इससे क्या हुआ, मेरे को जो पेमेंट देनी थी वो CGHS वाले दे दें और मैं ना दूँ, ताकि मेरे को अभी हर महीने को जो पैसा देना पड़ता है वो मेरी बच जाएगा। बस इसलिए मैंने ट्राई किया। मैंने फिर एक एप्लीकेशन बना के और उनको भेजी है अपना CGHS वालों को। मैं 2-3 बार डायरेक्टर से मिल के आया कि वाट एवर आई हैव पेड टू दिस पर्सन शुड बी रिफंडेड टू मी, बट दे वर टेलिंग देयर इज नो सच प्रोसीजर। अगर ये रिकग्नाइज होता तो हम आपको चार्ज ही नहीं करते, वो तो वी वुड हैव पेड डायरेक्ट टू देम, डायरेक्ट टू यू। तो लेकिन आप चाहते हैं कि गवर्नमेंट वाले या सब लोग इस हाँ, चीज को इसका recommend फायदा करें, उठाएं। इट इज क्योंकि वेरी ये इजी है यूज करना। इट इज़ ए वेरी यूनिक आइडिया और यूनिक थेरेपी, और इससे ऐसी बीमारी जो कि एलोपैथी वाले कहते हैं कि कोई इसका इलाज ही नहीं है। मैं 2-3 बार बाद में भी गया RML में, उन्होंने मेरे क्लियर कह दिया कि आप जाओ, मेरे हमारे पास कोई इलाज नहीं है। एंड दैट डॉक्टर वाज वेरी एक्सपर्ट इन दैट अफेयर, ENT मैटर्स में। तो एक लेडी और आई, तो मैं वाइफ खड़े थे, तो डॉक्टर ने उसको कह दिया आप जाओ, हमारे पास इसका कोई इलाज नहीं। उन्होंने कहा डॉक्टर साहब आवाज़ आती है। तो मैं KS आनंद है, वहाँ पर HOD है, वो मेरे जान पहचान वाले हैं, HOD है उसके नीरों के, उनको मैंने दिखाया। तो मैंने उनको बोला डॉक्टर साहब मेरे को आवाज़ आती है, मैं उनकी काफ़ी देर से दवाई ले रहा हूँ नीरों की। तो कहने लगे भैया अब तो आप भगवान का भजन करो, अब कुछ नहीं हो सकता। तो ऐसे ही बोले, फिर आप नहीं, भगवान का भजन करो। अब आप हमारा ट्रीटमेंट ले रहे हैं, अब तो आपको आवाज आती ही नहीं है, पूरे दिन हाँ, भर नहीं आती, और आपको जो सुनाई हाँ, मैंने एक मशीन लगाता हूँ, अब हियरिंग एड पहनते हैं, हियरिंग एड पहनता हूँ, तो अब आवाज़ आपको- बिल्कुल नहीं आती, अब बिल्कुल ऐसा लगता है नहीं कि मेरे को आया। और पहले जब आप पहले हियरिंग एड भी पहनते थे, क्योंकि आपको हियरिंग लॉस भी है, हाँ। तो आप उसके लिए हियरिंग एड पहन रहे थे, तो लेकिन पहले आपको बंद बंद लगता था, सुनने में भी दिक्कत लगती थी, समझ में नहीं आता था, हाँ, next और आवाज level आती वो- थी। अब आपको ऐसा कुछ नहीं होता, क्योंकि अब आप हियरिंग एड लगाते तो आप सब सुन लेते हैं, क्योंकि आवाज ही नहीं आती। हाँ, तो आपकी लाइफ अच्छी हो गई हाँ, है। बिल्कुल। तो आप क्या लोगों को रिकमेंड करना चाहेंगे, आप कुछ मैसेज देना नेचुरली चाहेंगे? जब मैं आई एम सेटिस्फाइड विद द ट्रीटमेंट, तो मैं जरूर चाहूँगा कि मेरे और भाई बहन हैं उनको भी इससे फ़ायदा हो जाए। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू फॉर शेयरिंग योर फीडबैक, थैंक यू।